अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ जनाब। हम हमारी जो ये रिकॉर्डिंग का था सेशन वो हाफ़ एन आवर का हो गया था। मुझे याद नहीं रहा कि वो हाफ़ एन आवर में वो डिसकंटिन्यू हो जाता है। तो हाफ़ एन आवर के बाद वो फ़ेज़ 1 था जो इससे पहले था। अभी फ़ेज़ 2 या पार्ट 2 मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि हम जो है हमारा डिस्कनेक्शन हो गई थी इन द मिडल ऑफ समथिंग। मैं आपको जो है कवर लेटर मैंने आपको बताना सिखा रहा था। कवर लेटर जो है देखें आपके यहाँ पे मौजूद है सारा का सारा, लेकिन इसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स है, हम इसको सही कर लेते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा, जो भी एम्प्लॉयर जहाँ पे आप सबमिट करेंगे एप्लीकेशन, उसको ये अंदाज़ा होगा कि जनाब हाउ प्रोफेशनल यू आर। आपके पास टूल्स मौजूद हैं, उन टूल्स को यूज़ करते हुए ले सकते हैं। जैसे ये किया हमने, इसको जनाब रिफ्रेश किया था, थैंक यू हायरिंग मैनेजर, या आप इसको रिफ्रेश कर लें दोबारा, डियर हायरिंग मैनेजर यहाँ पे आ गया। इसके बाद आप कोई भी लफ्ज़ जो कि यहाँ पर हायरिंग सुपरवाइज़र, हायरिंग डायरेक्टर और व्हाटएवर यहाँ सब सिलेक्ट कर सकते हैं। आप इसको पैराफ्रेज़ यहाँ से भी कर सकते हैं, रिफ्रेश भी कर सकते हैं। अब आप देख लीजिए कि इसने किस तरह से ज़बरदस्त तरीके से चेंज किया है कि आई एम वेरी मच इंटरेस्टेड टू अप्लाई फॉर जॉब्स इन कनाडा। तो यहाँ पे इसने इसको चेंज किया है कि जनाब आई एम हाइली इंटरेस्टेड इन अप्लाइंग फॉर जॉब्स इन कनाडा। दिस इज़ एक्सीलेंट वर्ड, दिस इज़ एक्सीलेंट। इसके बाद आई बट राइट नाउ आई एम इन कराची पाकिस्तान, बट आई एम करंटली इन कराची पाकिस्तान। यहाँ पे है वर्ड हमने यूज़ किया था, आई एम ग्रेजुएटेड इन सिविल इंजीनियरिंग, आई एम अ कंस्ट्रक्शन वर्कर एंड फील दैट योर ऑर्गेनाइजेशन हैव सेवरल अपॉर्चुनिटीज। ये यहाँ पे क्या कह रहे हैं जनाब? ओके, इसने इस जुमले को, आई हैव अ डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग, आई एम अ लेबर laborer, I don't know why laborer, इसको labor होना चाहिए, in the construction, or laborer I think, in the construction industry, and I believe your firm has a number of prospects. Beautiful words. I decided it I decided it would be a best to apply for a position in the construction industry that would be a good fit for my abilities and expertise. यहाँ पे क्या था? I thought I better apply for one of the job in the construction area that may suits to my skills and experience. उसके बाद क्या है? I trust on myself. I have faith in myself and am confident that I will contribute greatly to your business. I hope to have a detailed conversation with you soon regarding this job opportunity at your company. आप ये देख रहे हैं कितना जबरदस्त खूबसूरत तरीके से जनाब इसने यहाँ पर जो है इस चीज को यहाँ पे पेश किया है। तो ये जो है इसका बेहतरीन तरीका है, मैं ये समझता हूँ कि अगर आपने कुछ लिखना है, लिख के भेजना है, जैसा कि मैंने कहा कि कोई भी कम्युनिकेशन आपको करनी है, इसी तरह से आप उठा करके जब आप रिज्यूमे अपना अपडेट करेंगे, जैसे कि मैंने कहा कि बुलेट पॉइंट्स वगैरह हैं, उसको मैंने इससे पहले चेंज करने का यानी प्रीवियस एपिसोड में आपको बताया, वो वहाँ से करेंगे। अब फॉर एग्जांपल आप किसी को लेटर लिखते हैं, चले मैं आप इस दौरान ये बात हो रही है, आप मुझे लिख रहे हैं, जैसे कि मैंने कहा कि आप मुझे ईमेल करें, कोई वाक़ई ऐसा रीज़नेबल क्वेश्चन है आपका, तो आप लिख सकते हैं। आपने मुझे लिखने का सोचा, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल कि डियर ब्रदर सिद्दीकी, आई वॉच्ड, देखिए अब यहाँ पे ग्रामेटिकल मिस्टेक्स मैं करने जा रहा हूँ, लेकिन ये आपको सीधा कैसे करेगा उसको, अब आप देखिए। आई वॉच्ड योर वीडियोज़ एंड आई लाइक्ड इट, आई लाइक इट, आई सब्सक्राइब योर channel as well. I have चलिए have के स्पेल गलत कर देते हैं। I have a question. I need to apply for X X for, जबकि इन यहाँ करना चाहिए। I need to apply for express entry program. ठीक है, यहाँ मैंने ये स्पेल भी सही नहीं लिखी, अप्लाई फॉर की बजाय इन होना चाहिए, वो भी मैंने नहीं लिखा। I need you to please give me the contact detail of the immigration consultant that you mentioned in your video.
I will be very nice to you. बेकार वर्ड है, देखते हैं. Thanks, Hanif from मुल्तान, पाकिस्तान. ठीक है. अब आप इसको कन्वर्ट कीजिए, आप इसको रीफ्रेज कीजिए, पैराफ्रेज कीजिए, अच्छे वर्ड में लेकर आइए. चलिए देखते हैं क्या करता है ये. ग्रीटिंग्स डियर सिद्दीकी. ठीक है, अब ग्रीटिंग्स के बजाय आप कह लें हेलो डियर सिद्दीकी, या इसको चेंज कर लें. डार्लिंग मत कीजिएगा, डियरेस्ट कर लीजिएगा, ब्यूटीफुल भी मत कीजिएगा, माई भी मत कीजिएगा. तो डियरेस्ट कर लीजिए, डियर कर दीजिए, जो आपका दिल चाहे. सी अब यहाँ पे देखें, आई वॉच्ड योर वीडियोस एंड आई लाइक इट, आई सब्सक्राइब योर चैनल एज वेल. आई हैव की स्पेलिंग यहाँ ठीक नहीं है. ठीक है ना. आई हैव अ क्वेश्चन. चलिए अब जरा से इसको देख लेते हैं. आई हैव एंजॉयड सीइंग योर फिल्म्स और वीडियोस. अच्छा देखिए, फिल्म नहीं है, इसको सिलेक्ट करके वीडियोस बोल दीजिए. आई ऑल्सो सब्सक्राइब टू योर चैनल. ठीक है ना. मैं इसको हाईलाइट कर लूँ, आई डोंट नो आपको हाईलाइट नजर आ रहा है कि नहीं, या हाईलाइट के बगैर नजर आ रहा है कि नहीं. तो मैंने इसको हाईलाइट किया कि आई एंजॉयड सीइंग योर वीडियोस. I also subscribe to your channel. I do have a query. I must submit an express entry program application. I have. देखिए यहाँ पर have की स्पेलिंग ठीक हो गई. यहाँ पे मैंने स्पेलिंग गलत लिखी थी, राइट. समझ रहे हैं आप, आपको क्या दिखा रहा हूँ. आई नीड यू टू प्लीज गिव मी द कॉन्टेक्ट डिटेल ऑफ द इमिग्रेशन कंसल्टेंट यू मेंशन इन यू. सी आर यहाँ मिसिंग है, राइट. आर यहाँ इन योर, यहाँ पे इन यू वीडियो. आई विल बी वेरी नाइस टू यू. अब आप देखें इसने यहाँ क्या किया है. ठीक है. प्लीज प्रोवाइड प्लीज सॉरी प्लीज प्रोवाइड मी विद द इंफॉर्मेशन फॉर द इमिग्रेशन कंसल्टेंट यू मेंशनड इन योर वीडियो. योर यहाँ पे आर कहाँ से आ गया, देखें इसने सही कर दिया. आई प्रॉमिस टू ट्रीट यू वेल. आई विल बी वेरी नाइस टू यू. आई प्रॉमिस टू ट्रीट यू वेल. आई विल बी वेरी नाइस टू यू. मतलब आप जो चाहें उसको चेंज कर लें. आई वांट टू I want to respect you well. Or you can change here. I love to speak to you in future, for example, or whenever, और इन फ्यूचर कह लीजिए आप. तो ये असल में मैं आपको सिर्फ तरीका बता रहा हूँ. अब इसको रिफ्रेश कीजिए. अब असल में करना है क्या है, उसने ऊपर वाले सारे वो सेंटेंस रखने हैं. आई थिंक ये सिर्फ रिफ्रेश कर देगा क्योंकि यही मिसिंग है यहाँ पे. चलिए पैराफ्रेज या रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं क्या करता है. ग्रीटिंग्स डियर, या आप कह लें हेलो डियर से. देखिए आई एंजॉयड सीइंग योर, इसने वही वापस कर दिया, एक को चेंज किया होगा. आई ऑल्सो सब्सक्राइब टू योर चैनल. आई डू हैव अ क्यूरी. आई मस्ट submit an express entry program application. Please provide me with the information for the immigration consultant you mentioned in your video. In the future, I would love to talk to you. ठीक है. Thanks. हनीफ पाकिस्तानी फ्रॉम मुल्तान. अब देखिए पाकिस्तानी कहाँ से आ गया यहाँ पे, जबकि यहाँ मैंने लिखा था हनीफ फ्रॉम मुल्तान पाकिस्तान. आई लव दिस टूल. दिस इज अ ग्रेट टूल. इससे आप बहुत सारे फायदे उठा सकते हैं. यानी आप इससे, आप देख रहे हैं कि आप इससे इंग्लिश बोलना सीख सकते हैं. जी हाँ, आप इंग्लिश बोलना चाहते हैं क्या. अच्छा अब आप इसको छोड़ दें, आप इसको अब यहाँ पे आ जाए. अब आप आ जाते हैं इंग्लिश टू उर्दू. आपने इंग्लिश में लिखा आई एम अ पाकिस्तानी. ठीक है, मैं एक पाकिस्तानी हूँ. ठीक है. आई लव कनाडा एंड वांट टू गो देयर. यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक पाकिस्तानी हूँ, मैं कनाडा से मोहब्बत करता हूँ और वहां जाना चाहता हूँ. आई हैव लॉट्स ऑफ ड्रीम एंड आई डोंट नो व्हाट टू डू. मैं एक पाकिस्तानी हूँ, मैं कनाडा से मोहब्बत करता हूँ, वहाँ जाना चाहता हूँ, मेरे बहुत सारे ख्वाब हैं, मुझे नहीं मालूम क्या करना चाहिए. आई एम अ पाकिस्तानी. आई लव कनाडा एंड वांट टू go to I want to go there. I have lots of dreams and I don't know what to do. अब आप इसको कॉपी पेस्ट कर लीजिए. कहाँ, वही कोयल बुक पे, कोयल बॉट. आप इसको यहाँ लिख दीजिए. अब इसको आपने लिखा था खुद से, अब आप इसको खूबसूरत तरीके से लिखना चाहते हैं. अब आप ये पैराफ्रेज इसको करिए. सी कितना अच्छा आई एम डाल दी प्रोफेशनल वे में. आई एम फ्रॉम पाकिस्तान. आई एम अ पाकिस्तानी. आई एम फ्रॉम पाकिस्तान.
आई लव कनाडा, आई वांट टू गो देयर। आई विश टू विजिट कनाडा बिकॉज़ आई अडोर इट। अडोर का मतलब मोहब्बत। यहाँ देखिए, आई लव इट, आई लाइक इट, आई एन्जॉय इट, आई एडमायर इट, आई एप्रिशिएट इट, आई रिस्पेक्ट इट, आई एक्चुअली लव इट एंड आई डोंट नो व्हाट टू डू। I have many dreams and I have no idea what to do. Thanks for guide in applying for Canada. अब देखिए ये मैंने इंग्लिश सही नहीं लिखी है, इसको रिफ्रेश करते हैं, क्या कहता है, ये पैराफ्रेज करते हैं। I am from Pakistan. I wish to visit Canada because I adore it. I love it. I have many dreams and I have no idea what to do. Thank you for the Canada application guide. मैंने लिखा था थैंक्स फॉर गाइड इन अप्लाइंग फॉर कनाडा। यहाँ क्या किया इसने, थैंक फॉर द कनाडा एप्लीकेशन गाइड। ठीक है जनाब, इस किस्त को मैं मजीद जो है वो लंबा नहीं करना चाहता। ऑलरेडी आप एक किस्त पे जा चुके हैं, ये सेकंड है। अगर आप ये समझते हैं कि इस तरह की चीज़ें आप सीखना चाहते हैं, कोई चीज़ आपके जहन में आती है, उसको फर्दर जो है आप सीखना चाहते हैं, तो मुझे ज़रूर बताइएगा। और मैं ये चाहूँगा कि फिर मैं आपके साथ उसको शेयर करूँ, उन चीज़ों को जो मैं आपको सिखा सकता हूँ। और अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। यहाँ पर जो वीडियोस की लिस्ट है, जो नए हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि तमाम चीज़ें यहाँ पे मौजूद है। वन बाय वन आप उसको जाके देखें, सुनें। आपके पास कुछ और रिक्वायरमेंट हो, आप ये समझते हैं कि आप वीडियोस मैं चाहूँ आपके लिए, आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए बनाऊँ, आप ज़रूर मुझे ईमेल करें। जैसा कि मैंने कहा कि अबाउट में जा करके व्यू ईमेल एड्रेस, यहाँ आपको ईमेल एड्रेस यहाँ पे मिल जाएगा। इसको जो है देखें, ईमेल करें मुझे। और जैसा कि मैंने पहले भी रिक्वेस्ट की है कि मुझे बिला वजह मैसेज ना कीजिए, कॉल तो बिल्कुल ही मत कीजिए मेरे प्राइवेट नंबर पे, या वहाँ से जो व्हाट्सएप का ग्रुप है वहाँ प्राइवेट मैसेज भी ना करें, वहाँ कॉल भी ना करें। ठीक है जनाब, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, शिफा दे, तंदुरुस्ती दे, ईमान दे। अल्लाह ताला के ऊपर ईमान रखें। बिलीव इज़ द की, यकीन यानी ईमान इज़ द की ऑफ द सक्सेस। आपकी कामयाबी दुनिया में, आपकी कामयाबी दुनिया के बाद आखिरत में जो उसकी कुंजी है कामयाबी की, वो है अल्लाह पर ईमान। अल्लाह पर ईमान का मतलब है अपनी किस्मत पर ईमान, कि अल्लाह ताला ने जो कुछ भी लिखा है वो आपकी किस्मत में आपके भले के लिए लिया लिखा है। अल्लाह ताला ने आपको क्रिएट किया, मुझे भी अल्लाह ताला में मेरी कभी भी बुराई नहीं चाहेगा, मेरी और आपकी भी कभी बुराई नहीं चाहेगा। वो चाहेगा कि अल्लाह ताला आपको आगे से आगे बढ़ाए। तो बेहतर है जनाब, बेहतर से बेहतर सक्सेस की तरफ, अपनी तरफ चलें आप। इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला को हाज़िर और नाज़िर जान करके जो भी करें, अल्लाह ताला से पूछ लें, इस्तिखारा करें, इस्तिखारे की दुआ पढ़ें। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला दूसरी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।